KS टेक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं KS टेक चैनल में आपका होस्ट गुलाम शहीन। आज आपको एक न्यू प्रोडक्ट लेकर आए हैं, वो है गेमिंग कीबोर्ड। चलें आज उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और मज़ीद आगे अनबॉक्सिंग करने से पहले आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लें और लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। इसी तरह आपके नई नई वीडियो लाते रहेंगे। चलें अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये कीबोर्ड पड़ा हुआ है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। साथ इसके प्राइजेस और डिटेल के बारे में और इसकी क्वालिटी के बारे में चेक करते हैं। चलें शुरू करते हैं वीडियो। बैन हैंग J5 का कीबोर्ड है विद RGB लाइटिंग के साथ। चलें इसकी ओपनिंग करते हैं। जिसकी पैकिंग देखी जाए आम कॉटन की तरह है जो हॉकी में आती है। ये देखें जी, ये कीबोर्ड निकला है हमारा, पैक हुआ हुआ है अंदर। सेफ्टी के लिए ऊपर कवर चढ़ाया हुआ है इन्होंने। बॉक्स को ये पैक करके साइड पर रख दें। जी हाँ, मज़ीद मालूमात के लिए आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं। ये इसकी पैकिंग साइड पर रखते हैं और देखते हैं अपना आज का कीबोर्ड। बेसिकली बहुत सॉफ्ट शॉपर में रखा हुआ है, इसे स्क्रैच नहीं आते और डैमेज नहीं होता इतनी जल्दी कीबोर्ड। जी हाँ, ये हमारा आज का कीबोर्ड है। बड़ा खूबसूरत है, लुक वाइज बेहतरीन लग रहा है। वाइट कलर में बेसिकली ये, और इसकी वायर की क्वालिटी चेक की है, काफ़ी मजबूत वायर लग रही है ये, और ये कॉपर में ही लग रही है। काफ़ी अच्छी स्टाइल है इसका कीबोर्ड, टैपिंग स्टाइल इसका बेहतरीन लग रहा है। इसके पीछे देखा जाए थोड़ा चाइनीज़ में लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप, देख सकते हैं थोड़ा चाइनीज़ में लिखा हुआ है और इसकी सेम वेबसाइट लिखी हुई है और मज़ीद इंफॉर्मेशन के लिए। और देख सकते हैं ये क्लम्प्स लगे हुए हैं, कीबोर्ड को एडजस्ट करने के लिए क्लम्प्स लगाए हुए हैं जो इजीली आप कीबोर्ड को यूज़ कर सकें। चलें इसे हम अपने सिस्टम के साथ लगाते हैं और चेक करते हैं। इसे ऑन करके देखते हैं। बेसिकली इसकी लाइट नहीं चल रही, उसकी वजूहत ये हैं, इसमें स्पेशल एक बटन दिया गया है जिससे आप इसकी लाइट्स को ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये देखिए, अभी ऑन करते हैं हम, चेक करें आप। ये इसकी लाइट्स हैं, काफ़ी बेहतरीन खूबसूरत लग रहा है। तकरीबन इसमें 1 2 3 4 से 5 लाइट, इसके 4 से 5 लाइट है इसके अंदर। बहुत खूबसूरत चीज़ है। और इसकी अगर टाइपिंग चेक की जाए तो बेहतरीन लग रही है हमें, बहुत सॉफ्ट की है ये बेसिकली। और गेमिंग के लिए सबसे बेहतरीन और सबसे सस्ता कीबोर्ड यही आपको मार्केट में मिल सकता है, जिसकी प्राइस कह लें कि तकरीबन कोई आपको 1200 से लेके 1800 1700 1500 डिफरेंट रेंज में मिल सकता है, डिफरेंट कंपनी के हिसाब से। क्योंकि जिस कंपनी का आपने मुतारुफ करा है, इस कंपनी में, इसके अलावा भी बहुत सी कंपनी है जो इस सस्ते प्रोडक्ट में जाती है, जो कि आपको 1000 से लेके 2000 की रेंज के अंदर आपको इजीली प्रोवाइड हो जाता है कीबोर्ड। अगर ये आप सेमी कह सकते हैं मैकेनिकल, यहाँ इसे आप RGB सिंपल लाइट कीबोर्ड कह सकते हैं, जो आप एक खूबसूरती एक सस्ता कीबोर्ड कह सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसे लगी। कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई टेक वीडियो के साथ, नई वीडियो के साथ। अब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।